आज हम बनाने वाले हैं बच्चों के लिए एक चेस्ट की रेमेडी। चेस्ट कंजेशन के लिए बेहतरीन घरेलू नुस्खा जो कि मेरा आजमूदा है और बहुत ही कारआमद है। तो मैंने सोचा कि इस कारआमद नुस्खे को आपके साथ शेयर करूं। इसके लिए सिर्फ सादा तरीन 2 अज्जा चाहिए। काली बड़ी इलायची, ब्लैक कार्डमम और मिश्री, कूज़ा मिश्री। ठीक हो गया। तो मैं ऐसा करूँगी, 3 बड़ी इलायची के दाने ले लूँगी और तकरीबन इसका हाफ़ जो है, ये इस पीस का आधा हिस्सा जो है वो मिश्री ले लूँगी और इनको अच्छे से पीसूँगी इसके अंदर। ये बड़ी इलायची के दाने निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखें। अब ये देखें, इसको हम ये इतनी मिकदार जो है एक दिन में 3, 4, 5 दफ़ा बच्चों को दी जा सकती है, जो कि चेस्ट कंजेशन के लिए, सोर थ्रोट के लिए बहुत ही आजमूदा नुस्खा है, बहुत ही मुफीद है। सारी सर्दियाँ जो है वो घर में छोटे बड़े बच्चों को ये डेली 3, 4, 5 दफ़ा दिए।